लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे छाती में जमा कफ को साफ करेंगे हमारे घरेलू उपाय। खांसी और गले की खराश से भी मिलेगा तुरंत आराम। तो आइए शुरू करते हैं। सर्दी और बदलते मौसम के कारण छाती में कफ जमना एक आम समस्या है। ये समस्या न केवल सांस लेने में परेशानी पैदा करती है बल्कि खांसी और गले की खराश को भी बढ़ा सकती है। इसके कारण शरीर में कमजोरी महसूस होती है और रोज के कामकाज में असर पड़ता है। हालांकि दवाओं का सहारा लिया जा सकता है, लेकिन घरेलू उपाय इस समस्या से राहत देने के लिए सबसे सुरक्षित और असरदार विकल्प हो सकते हैं। यहाँ हम आपको 5 ऐसे घरेलू उपाय बताएंगे जो न केवल छाती में जमा कफ को साफ करने में मदद करेंगे बल्कि खांसी और गले की खराश से भी राहत दिलाएंगे। तो पहला है नींबू और काली मिर्च का सेवन। नींबू विटामिन सी का अच्छा स्रोत है जो इम्यूनिटी बढ़ाता है। काली मिर्च कफ को बाहर निकालने में मदद करती है। इस मिश्रण का सेवन करने से कफ को खत्म करने में मदद मिलती है और गला साफ करने में मदद होती है। इसका सेवन करने से इम्यूनिटी मजबूत बनती है और शरीर को एनर्जी मिलती है। 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच नींबू का रस और चुटकी भर काली मिर्च डालें। सुबह इसे खाली पेट सेवन करें। इसे पीकर गला साफ होगा, सर्दी जुकाम के लक्षण दूर होंगे। हल्दी वाला दूध पिएं। हल्दी वाले दूध में करक्यूमिन होता है जो एंटीबैक्टीरियल एंटीवायरल गुणों से भरपूर होता है। इस दूध को पीने से छाती में जमा कफ साफ हो जाता है। इसे पीने से इम्यूनिटी मजबूत बनेगी और शरीर को आराम मिलेगा और अच्छी नींद आएगी। 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाएं। इसे सोने से पहले पिएं। यह न केवल कफ को साफ करेगा बल्कि शरीर की इम्यूनिटी को भी मजबूत बनाएगा। तीसरा है तुलसी और लौंग चाय। तुलसी और लौंग दोनों ही औषधीय गुणों से भरपूर हैं। एक खांसी और गले की खराश को कम करने में मदद करते हैं। इस चाय को पीने से कफ कम होता है और सांस लेने में राहत मिलती है। इसे पीकर गले में सूजन भी कम होती है। शरीर को इन्फेक्शन से बचाने में मदद मिलती है। 1 कप पानी में 7-8 तुलसी की पत्तियां और 2 लौंग डालकर उबालें। इसे छानकर दिन में 2 बार पिएं। अदरक और काली मिर्च का काढ़ा पिएं। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले की सूजन और कफ को कम करते हैं। काली मिर्च इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। ये काढ़ा पीने से खांसी में राहत मिलती है और गले की खराश कम होती है। इसका सेवन करने से इम्यूनिटी मजबूत बनेगी और सर्दी जुकाम के लक्षण कम हो जाएंगे। अदरक का रस निकालें, उसमें शहद 1 चम्मच शहद मिलाएं। इसमें काली मिर्च पाउडर मिलाएं। पानी को उबाल लें, फिर छानकर पी लें। 5वां है भाप लें, अनस्टीम इनहेलेशन। भाप लेना छाती में जमे कफ को ढीला करने का एक पुराना असरदार तरीका है। भाप लेने से कफ पतला होता है और बाहर निकलने में आसानी होती है। भाप लेने से नाक के मार्ग को साफ करने में मदद मिलती है और श्वसन तंत्र भी खुलता है। भाप की मदद से गले की खराश और खांसी में भी राहत मिलती है। एक बड़े बर्तन में गर्म पानी लें। इसमें नीलगिरी या पुदीने की पत्तियां डालें। सिर पर तौलिया डालकर भाप लें। ये प्रक्रिया दिन में 2-3 बार करें। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद।